दोस्तों अक्टूबर का महीना आ गया है और सर्दियाँ धीरे धीरे अब शुरू होने वाली हैं। तो सर्दियों के मौसम में अगर आप इसे एक पीस को खा लेते हैं तो आपको सर्दी जुकाम छू भी नहीं पाएगा। सर्दी के मौसम में ये सर्दी जुकाम बहुत ही जल्दी लग जाता है। तो दोस्तों अदरक कैंडी या जिंजर कैंडी आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ईजी तरीके से। दोस्तों एक नया तरीका है जिससे कि आपकी ये कैंडी काफ़ी समय तक सुरक्षित रहेगी, काफ़ी समय तक आप इसे स्टोर कर सकेंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर ऐसे अदरक ले लेते हैं और ये अदरक है जो कि मैंने यहाँ सूखी हुई अदरक ही ली है। और इसको अब हम पहले हमने वॉश करके धो के रख रखा था, लेकिन दोस्तों सुखाने के बाद में इसे हम एक बार गैस के ऊपर इसे सेक लेते हैं ताकि हमारी जो कैंडी है काफ़ी समय तक स्टोर रह सके। तो हमने यहाँ इसे सेक लिया है। सेकने पर ये हल्की सी ऊपर से इसका जो छिलका है वो काला काला सा हो जाएगा। और जब भी आप ये अदरक लें तो इसमें रेशे नहीं होने चाहिए ज़्यादा, और ना ही मुड़ी तुड़ी हो, एकदम सीधे सीधे पीस हो ताकि बनाने में आसानी रहे। इस तरह से इसे आप उलट पुलट कर लें ताकि दोनों तरफ से अच्छे से सीख जाए। तो मैं यहाँ इसे सेक लेती हूँ और जब अच्छे से सीख जाएगी उसके बाद में हम कैंडी बना लेंगे। तो बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं और काफ़ी समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा नहीं और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारी जो ये अदरक है ये अच्छे से भुन चुकी है। अब हम कर देंगे गैस की फ्लेम को ऑफ और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अदरक अच्छे से भुन गई है, गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब हम एक बड़ा बर्तन ले लेते हैं जिसमें कि लेंगे हम पानी, और पानी के अंदर इन अदरक को डाल देंगे और डालने के बाद में इसका छिलका उतार लेंगे। इससे छिलका जो है आसानी से उतर जाता है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती और फटाफट आप मसल मसल कर इसे निकाल सकते हैं। या एक नाइफ़ ले लें और उसके जो दूसरी तरफ का हिस्सा होता है उससे आप इसे छील लें, इसका छिलका उतार लें तो बहुत ही आसानी से इसका छिलका उतर जाता है। देखिए दोस्तों इस तरह से आप इसका छिलका उतार लेना, और उतारने के बाद में जब सारा की सारा छिलका उतर जाएगा तब हम इसे अच्छे से पानी डालकर धो लेंगे। अब पानी में हम इसे धो लेते हैं। धोने के बाद में इसे साफ़ पानी से और धो लिया है। इस तरह से मैंने इसे निकाल लिया है और पोंछ लिया है कपड़े से, और पानी है उसे हम फेंक देंगे। इसके बाद में अब हम इसके पीस काट लेते हैं इस तरह से, क्योंकि हमें इसे मिक्सर जार में पीसना है इसलिए हम पहले इसके पीस काट लेते हैं। तो पीस मैंने सभी अदरक के पीस हैं उन्हें काट के रख लिया है। अब एक मिक्सर जार ले लेते हैं और उसके अंदर ये सारी की सारी अदरक है जो हमने टुकड़ों में काटी थी उसको इसमें डाल देते हैं। डालने के बाद में इसका ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगाने के बाद में हम इसे पानी नहीं मिलाएंगे और बिना पानी के ही हम इसे पीस लेंगे। तो इस तरह से इसका एक पेस्ट तैयार हो जाएगा और हमने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मिलाया है दोस्तों। तो इस तरह से ये है हमारा जो पेस्ट है अदरक का रेडी है, और आप इसे ऐसे भी स्टोर करके रख सकते हैं, काफ़ी समय तक आपका यह पेस्ट चल जाएगा। इसके बाद में अब हम एक पैन ले लेते हैं और उसके अंदर हम डाल देंगे इस अदरक वाले पेस्ट को। गैस की फ्लेम को अभी लो रख देंगे और हम इस पेस्ट को इसमें ऐड कर देते हैं। अदरक मैंने यहाँ इसमें डाल दी है, और डालने के बाद में अब हमें एक मेन इंग्रेडिएंट है जिसे हम यहाँ डालेंगे, वो है गुड़। तो पहले हम इसे हल्का सा इसे इस तरह से अदरक को भून लेते हैं। 1 मिनट के करीब ही हम इसे भूनेंगे। और अब मैंने यहाँ ले लिया है गुड़, 1 कप के करीब हमने यहाँ गुड़ ले लिया है और जिसको हम इसमें डाल देते हैं। दोस्तों आप गुड़ की मात्रा बढ़ा सकते हैं, और इसको डालने के बाद में अभी हमें पानी मिलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अदरक में भी पानी है और गुड़ है वो उस पानी से अपने आप ही मेल्ट हो जाएगा, तो यह आसानी से पिघल जाएगा। तो इस तरह से देखिए दोस्तों हमारा जो ये लिक्विड फॉर्म में आने लगा है। अब इसे हम कंटिन्यूस चलाते रहेंगे और गुड़ के जो भी मोटे मोटे पार्ट हैं वो भी अपने आप ही इसमें पिघल जाएंगे। तो इस तरह से इसे हम चलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को अभी हमने लो रख रखा है ताकि हमारी जो ये रेसिपी है वो ख़राब ना हो। अभी देखिए धीरे धीरे ये पिघलने लगा है, और पिघलने के बाद में इसका कलर है और कुछ इस तरह से डार्क होने लगा है। और अभी इसमें हम कुछ मसाले हैं जिन्हें भी हम एक एक करके डालते जाएंगे जब भी हमारी जो कैंडी है उसका टेस्ट आएगा। तो हमने यहाँ 5 इलायची है उनका पाउडर बना के इसमें डाल दिया है। साथ में डाली है 1/4 चम्मच दालचीनी का पाउडर इसमें ऐड कर दिया है। काली मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच हमने इसमें डाला है। और ये दोस्तों सारे मसाले ऐसे हैं जो कि
गरम है, तासीर इनकी गरम है। इसके बाद में हल्दी डाल देंगे हम यहाँ 1/4 चम्मच। हल्दी डालने के बाद में इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच सौंफ पाउडर, जिससे इसमें अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। और डालेंगे इसमें नमक, काला नमक लिया है आधा छोटा चम्मच। इसके बाद में अब हम इसमें डाल देते हैं जीरा, भुना हुआ जीरा, आधा छोटा चम्मच हमने भुना हुआ जीरा इसमें ऐड कर दिया है। और इसे अच्छे से हम चम्मच से मिला लेंगे इस तरह से। गैस की फ्लेम को अभी मीडियम रखेंगे और इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं, रस भी कढ़ाई में चिपके नहीं। इसके लिए हमने यहाँ 1 छोटा चम्मच घी भी इसमें ऐड कर दिया है, ताकि जो गुड़ है वो आसानी से कढ़ाई को छोड़ दे और हमारी जो रेसिपी है वो बढ़िया सी बनकर तैयार हो जाए। अब हम बस इसे चलाते रहेंगे, कंटिन्यूस चलाते रहेंगे इस तरह से जब तक ये जमने की फॉर्म में नहीं आ जाती। इसे हमें चलाते रहना है। दोस्तों, सर्दियों में अगर आप इसे बना लेते हैं तो सर्दी और जुकाम आपको छू भी नहीं पाएंगे। बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी है और एक बार आप इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। सर्दी के मौसम में बच्चों को जल्दी ही सर्दी जुकाम लग जाता है, इसलिए अगर आप उन्हें इसका 1 पीस भी देंगे तो बहुत ही यह फ़ायदा करेगी। अब ये देखिए धीरे धीरे ये गाढ़ा होने लगा है और जमने की फॉर्म में आ गया है। थोड़ा सा और हम इसे 1 से 2 मिनट के लिए पका लेंगे और पकाने के बाद में ये कुछ इस तरह से गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इस स्टेज पर गैस को बंद कर देंगे और इसी में ही रखा रहने देंगे। अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए दोस्तों, इसने एकदम कढ़ाई को छोड़ दिया है और ये ठंडा हो गया है। जब ये हल्का सा गुनगुना हो और ज़्यादा गर्म ना हो तभी आप इसके गोले तैयार करें। तो ये अभी छूने लायक है, इसलिए मैं इसके गोले बना रही हूँ। इस तरह से ये इस तरह के गोले आप बनाकर तैयार कर लें। और पिसी हुई चीनी है, उसका ये पाउडर है और उसके अंदर हम इसे लपेट देंगे। तो सारे के सारे गोले मैं यहाँ इस तरह से बनाकर तैयार कर लूँगी और उनको इस पिसी हुई चीनी के पाउडर में इस तरह से हम इसे लपेट देंगे। तो बिल्कुल मार्केट के जैसे हमारी जो कैंडी है अदरक की बनकर तैयार हो जाएगी। अब ये देखिए दोस्तों, सारे के सारे ये जो कैंडियाँ हैं मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं और इन्हें अब एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। इस तरह से हाथ से इन्हें हल्का सा एक बार और शेप दे देते हैं ताकि जो पिसी हुई चीनी का पाउडर है वो एकदम से इसमें अच्छे से लग जाए। देखिए दोस्तों, हमारी कैंडी बनकर रेडी है। मैंने इन्हीं बाउल में निकाल लिया है और इस तरह से आप भी इसे आसानी से बना सकते हैं घर पर। बहुत ही इजी रेसिपी है और सर्दी के मौसम में आप इसे ज़रूर बनाएं। तो आपको मेरी ये रेसिपी अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।